आज मैं बाइक सर्विस कर रहा था होंडा एसपी। तो मैं एक प्रॉब्लम देखा कि इसका वाइज़र बहुत हिल रहा था। तो मैं सोचा चलो एक ट्रिक आप लोगों को भी बताया जाए। तो इसमें जो नट है ना, ये कहीं बार टूट जाता है या फिर अंदर से नहीं खुलता है, तो पूरा वाइज़र हिलने लगता है, आवाज़ करने लगता है। तो आप छोटा सा एक स्क्रू इस टाइप का मार के आप वाइज़र का आवाज़ बंद कर सकते हो। ये देखो छोटा सा मारा हुआ है, यहाँ से हल्का सा छेद कर दो गरम मशीन से और इसको घुसा दो, टाइट मार दो, वो उससे बेस्ट हो जाएगा। अब वाइज़र नया डालने से बढ़िया हो जाएगा। ये पुराना जो कंपनी देता है उससे बेस्ट। ये वाइज़र ना डालो, उससे अच्छा ये नट डाल दो साइड से, एक नंबर फर्स्ट क्लास काम करेगा। वाइज़र से कोई आवाज़ भी नहीं करेगा